बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम शाइस्ता कंवल एंड यू आर वाचिंग उर्दू कॉर्नर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की मेरी वीडियो बहुत ही उम्दा और शानदार है। आज की वीडियो में मैं आपको रेशा, बलगम, खांसी का देसी इलाज बताने जा रही हूँ। रेशा और बलगम एक ऐसा मर्ज है जो इंसान की जिंदगी को मुश्किल कर देता है। ये कंडीशन काफी तकलीफदेह होती है। पुराने लोगों का कहना है कि बलगम बहने से दिमाग और नजर दोनों कमजोर हो जाते हैं। इसलिए आज मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ ये नुस्खा शेयर करूं जो मेरा खुद का आजमाया हुआ है और बहुत से लोगों ने भी इसे इस्तेमाल किया तो उन्हें भी इससे बहुत फायदा हुआ। इस नुस्खे की बदौलत बलगमी, खांसी, रेशा, आवाज का बैठ जाना वगैरह से हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी। इसके इज्जा बताने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल उर्दू का सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस बेल आइकॉन। सो गाइस, इसके इज्जा है 1 गिलास सादा पानी, 1 छोटा चम्मच साबुत कलवंजी। इसको बनाने का तरीकाकार ये है कि सबसे पहले किसी पैन में 1 गिलास सादा पानी डालें और फिर इसमें 1 छोटा चम्मच साबुत कलवंजी का डालें और इसे हल्की आंच पर पकने के लिए चूल्हे पर रख दें। इसे तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए चूल्हे पर रख दें और अच्छी तरह पकाएं। फिर इसका दम खोल दें और इसको निथाड़ लें, यानी चाय पोनी से पूनकर 1 कप में निकाल लें। आपकी बेहतरीन कलवंजी की चाय तैयार है। रेशा और बलगम से निजात के लिए ये चाय का कप आपने डेली 15 से 20 दिन निहार मुंह पीना है। कलवंजी की ये चाय लड़कियां, बड़े, बूढ़े सब इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, मगर एक बात याद रखें, कम उम्र बच्चों को ये बिल्कुल ना दें। सिर्फ बड़े अफराद इसका इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से आपके मुंह और नाक से बहने वाला बलगम खत्म हो जाएगा। बहुत ही जबरदस्त और शानदार नुस्खा है, ट्राई जरूर करें। फायदा हो तो दुआओं में याद रखें। सो गाइस, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी बाकी वीडियोस की तरह ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर लाजमी करें और अपना कीमती फीडबैक जरूर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।